हेलो फ्रेंड, नमस्ते। वेलकम बैक वंस अगेन ऑन माय चैनल। कैसे हो आप लोग? दोस्तों, आज फिर से लेकर के आई हूँ आपके सामने बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो। फ्रेंड्स, आज की ये चिकन की रेसिपी देखिए। ये चिकन देखिए, ये जो है बहुत ही अच्छे से जिसको बोलते हैं पका हुआ है। ये देखिए, इसने पूरी तरह से हड्डियां छोड़ी हुई है और ये जो रस है, जूस है, बहुत ही अंदर तक घुसा हुआ है और बहुत ही ज़्यादा जूसी बनी हुई है। और दोस्तों, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो आज की रेसिपी है चिकन भुना मसाला की रेसिपी, जो कि इसके पहले भी मैंने शेयर की है। आज मैंने शेयर किया है कुकर में कैसे बनाते हैं। तो आज की रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलिए फिर देर किस बात की, शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी बनाने के लिए यहाँ पे चिकन लिया हुआ है, लगभग 700 ग्राम के आसपास चिकन है। तो चिकन को काफी अच्छे से धो लिया है, साफ करके क्लीन करके रखा हुआ है। अब सबसे पहले स्टेप में क्या करते हैं, इसको मैरिनेट करेंगे। तो मैरिनेट करने के लिए यहाँ पे अच्छा खासा आपको लहसुन का पेस्ट, अदरक और लहसुन का लगभग 2 चम्मच हमने पेस्ट डाला है। और उसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे लाल वाली मिर्च। तो लगभग 1 से 1.5 चम्मच मैं लाल वाली मिर्च डाल देती हूँ। और फिर उसके बाद हम डालेंगे यहाँ पे नमक स्वाद के हिसाब से। तो जितना भी इसके अंदर नमक आता है वो डाल दें। और फिर उसके बाद डालेंगे यहाँ पे जीरा का जो है रोस्टेड जीरा पाउडर, लगभग 1 से 1.5 चम्मच। और फिर आधा नींबू का रस निचोड़ देंगे। नींबू का रस डालने से क्या होगा, चिकन बहुत ही अच्छे से मैरिनेट होगा। तो बहुत ही अच्छे से इस तरह से हाथों पे गाड़ते हैं, जिससे क्या होगा, इसके अंदर बीज निकल के नहीं जाएगा। तो इस तरह से आप जो है नींबू का रस निचोड़ करके चिकन में डाल दें। और अब बारी आती है इसको बहुत ही अच्छे से मिक्स करने के लिए। तो यहाँ पे है, मैं चम्मच की मदद से मिक्स कर रही हूँ, क्योंकि बहुत ही अच्छे से मिक्स होगा। आप चाहे तो हाथों की मदद से भी इसको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर सकते हैं। और मिक्स करने के बाद यहाँ पे आपको छोड़ना है लगभग आधा घंटा मिनिमम, 45 मिनट से 1 मिनट, 1 घंटे भी आप रख सकते हैं। तो जब तक हमारा चिकन मैरिनेट होगा तब तक हम नेक्स्ट प्रिपरेशन करेंगे। तो यहाँ पे मैंने 4 टमाटर लिए हुए हैं, टमाटर का आप साइज देख सकते हैं। और उसका 3 मैंने प्याज लिया हुआ है, 4 हरी मिर्च ली हुई है। तो इन सभी चीज़ों को फटाफट से हम रेडी करेंगे। और उसके बाद हमें मसाले के रूप में चाहिए होगा। तो मसाले के रूप में सबसे पहले यहाँ पे मैं ले रही हूँ तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर। तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर मैंने 1 चम्मच लिया है। ऑलरेडी हमने हरी वाली मिर्च और साबुत मिर्च ली हुई है। उसके बाद कश्मीरी वाली लाल मिर्च पाउडर यहाँ पे लेंगे लगभग 2 चम्मच के आसपास, इससे कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। और फिर लेंगे हम धनिया पाउडर, लगभग तीन तीन चम्मच के आसपास। धनिया पाउडर की जरूरत आपको ज़्यादा पड़ेगी, वो रख लेते हैं। और फिर जो है इसमें हम जरूरत पड़ेगा हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर लगभग 1 चम्मच रख ले। और फिर हम यहाँ पे लेंगे 2 चम्मच बेसन। बेसन से बहुत ही अच्छा ग्रेवी आएगा। और फिर लेंगे लगभग थोड़ा सा यहाँ पे सौंफ डालेंगे। सौंफ डालने से भी बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा, इसको जरूर डालें। और फिर साबुत मसाले, जो भुना मसाला हम डालेंगे यहाँ पे, उसमें हमने लाल वाली मिर्च ली है। फिर लिया है 1 चम्मच जीरा और आधा चम्मच काली मिर्च लिया हुआ है। और फिर गरम मसाले में जैसे कि हरी वाली लौंग, हरी वाली इलायची, लौंग, बड़ी वाली इलायची, दालचीनी, तो ये सारे मसाले ले लेते हैं गरम मसाले में। और ये सारे मसालों को क्या करेंगे, हम भुनना है। और थोड़ा सा हम ले लेंगे यहाँ कसूरी मेथी, लगभग 1 से 1.5 चम्मच। और फिर चलते हैं हम अपने, ये जो टमाटर हमने लिया हुआ है, टमाटर को सबसे पहले यहाँ पे हमें कद्दूकस करना है। क्योंकि बैचलर्स के लिए सबसे इजी होता है। बैचलर्स लोगों के पास क्या होता है, मिक्सी या ग्राइंडर नहीं होता है। तो आप इस तरह से कद्दूकस कर सकते हैं। अगर ये भी ऑप्शन नहीं है तो नॉर्मली आप फाइनली इसको चॉप करके ले सकते हैं। तो फटाफट से हमने सारे टमाटर को इस तरह से कद्दूकस कर लिया है। इससे क्या होगा, इसका छिलका भी निकल जाएगा और हमारी जो ग्रेवी भी जो होगी वो भी बहुत ही अच्छी बनेगी। तो बस टमाटर हमारा हो चुका है। और इधर हमने हरी मिर्च को काट लिया हुआ है और प्याज को जो है फाइनली चॉप कर लिया है। चलते हैं अगले स्टेप में। सबसे पहले कढ़ाई लेंगे और हमने सबसे पहले जो मसाले अलग किए हैं उसको अच्छे से यहाँ भुनेंगे। तो भूनने के लिए आपको अच्छी खासी जब इसके अंदर से खुशबू आती है तभी आपको पता चल जाएगा जो मसाला जब बहुत ही अच्छे से रोस्ट हो चुका है। तो इसको हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में, इसको बाद में इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद हम लेंगे कुकर। तो यहाँ पे हम कुकर में बनाने जा रहे हैं। तो कुकर में सबसे पहले यहाँ पे सरसों का तेल डालेंगे। सरसों के तेल की क्या बात करें दोस्तों, इसमें कोई भी रेसिपी बहुत ही अच्छी बनती है। तो यहाँ पे लगभग 6 से 7 जो है चम्मच हमने सरसों का तेल डाला है। और सरसों का तेल बहुत ही अच्छे से गर्म होना चाहिए, उसके अंदर से धुआं निकलना चाहिए, उतना गर्म आपको करना है। और उसके बाद हल्का सा ठंडा करके उसमें हम डालेंगे यहाँ पे कटा हुआ प्याज। और प्याज को आपको यहाँ पे जो है बहुत ही अच्छे से भूनना है। लगभग प्याज जो है 80% भून जाना चाहिए, इतना आपको भूनना है। तो आपको कम से कम यहाँ पे 5 मिनट जरूर लगेगा भूनने में। तो कुछ देर के बाद ही जो है प्याज जो है बहुत ही अच्छे से गोल्डन कलर में हो जाएगा, आप देख सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे हमारा अदरक और लहसुन का पेस्ट।
तो यहाँ पे अदरक और लहसुन का पेस्ट मैं लगभग डाल रही हूँ 2 चम्मच। ये सारे मसाले डालने से क्या होगा, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। तो मसाले डालने में बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करे। तो यहाँ पे मैंने 2 चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डाला है और उसको डाल करके 1 से 2 मिनट तक और भून लिया था। उसके बाद ये हमने जो मसाले अलग करके रखे हुए हैं, ये सारे मसाले डाल देते हैं और इसको डाल करके यहाँ पे हमें 1 मिनट तक और भून लेना है। और फिर हम इसमें डालेंगे हमारा जो ग्रेटेड टमाटर है, यानी कि जो टमाटर का प्यूरी टाइप का बन चुका है, वो डाल देते हैं और इसको डाल करके हम चला लेंगे। और इसी टाइम पे हम डालेंगे हरी वाली मिर्च। तो यहाँ पे हरी वाली मिर्च भी मैंने लगभग 2 से 3 4 लिया हुआ था। और फिर नमक स्वाद के हिसाब से आप इसी टाइम पे रख सकते हैं और ध्यान से डालें, क्योंकि ऑलरेडी हमने मैरिनेशन के टाइम पे भी नमक डाला था चिकन में, इसी हिसाब से डालें नमक। और यहाँ पे आपको मसाले को बहुत ही अच्छे से भूनना है, यानी कि भुना मसाला है तो मसाले को बहुत ही अच्छे से ड्राई होने तक आपको भूनना है। तो कंटिन्यू इसको चलाते हुए आपको भूनना पड़ेगा, मसाले को भूनने में बहुत टाइम लगेगी। और फिर डालेंगे हमारा हमारा जो भुना हुआ कुछ साबुत मसाले रखे थे, वो सारे मसाले डाल देते हैं। और यहाँ पे हमें बहुत ही अच्छे से लगभग 10 मिनट आपको लगेगा मसाले को भूनने में। तो मसाले को हमने बहुत ही अच्छे से भून लिया हुआ है। आप देख सकते हैं इसका कलर जो बहुत ही अच्छे से चेंज हो चुका है, ये देखिए। तो जैसे हमारा मसाला बहुत ही अच्छे से भून जाएगा, यहाँ पे आपको गैस को करना है बहुत ही ज़्यादा तेज, हाई फ्लेम पे करना है। और जिससे क्या होगा, इसके ऊपर का सारा तेल मसाले का ऊपर ऊपर आ जाएगा। और इसी टाइम आपको जो है मैरिनेटेड हमारा जो चिकन है वो डाल देना है। और चिकन डाल करके आपको यहाँ पे भूनना है लगभग 3 से 4 मिनट तक हाई फ्लेम पे। जिससे क्या होगा, चिकन जो है बहुत ही अच्छे से भून भी जाएगा और यहाँ पे इसका जो कलर है बहुत ही अच्छे से चेंज हो जाएगा। यानी कि जब तक इसका कलर जो है पिंक से वाइट नहीं होता है, तब तक आपको इसको लगातार चलाते हुए भूनना है। तो बहुत ही अच्छे से चिकन यहाँ पे हमारा फ्राई हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम डालेंगे ग्रेवी। तो दोस्तों ग्रेवी जो है आप अपने हिसाब से कम और ज़्यादा रख सकते हैं। यहाँ पे जैसे अगर मुझे चावल में खाना है तो इस हिसाब से मैं थोड़ा ग्रेवी डालूंगी और फिर इस ग्रेवी को जो है लास्ट में हमें सुखाना है। तो पानी लगभग 1 से 1.5 गिलास मैंने डाल दिया है और फिर यहाँ पे हम कुकर का ढक्कन बंद करेंगे। और कुकर का ढक्कन बंद करके आपको यहाँ पे विसल लगाना है, एक विसल लगाना है और दूसरा विसल आने के पहले आपको गैस को बंद कर देना है। यानी कि पहला विसल जैसे आएगा और दूसरा विसल आने वाला होगा तो गैस आपको बंद कर देना है। और फिर जब तक आपका ये कुकर से जो अपने आप जैसे पूरा अच्छे से ठंडा नहीं होता, अपने आप पूरा जो प्रेशर रिलीज नहीं होता, तब तक आपको छोड़ देना है उसको। तो ये मैंने छोड़ दिया है इसको बहुत ही अच्छे से, आप देख सकते हैं। और फिर यहाँ पे जो चिकन है आप देख सकते हैं, चिकन में अभी भी बहुत ही अच्छी खासी ग्रेवी है। तो इसको मैं थोड़ा सा ड्राई करूंगी, यानी इतना ग्रेवी मुझे नहीं चाहिए। तो यहाँ पे जो है इसको सुखा लेना है आप। और यहाँ पे आपको सुखाने के टाइम पे आपको ध्यान रखना है कि आपको ग्रेवी कितनी रखनी है, क्योंकि ये परफेक्ट बना हुआ है। और यहाँ पे हम डालेंगे गरम मसाला पाउडर लगभग 1 चम्मच के आसपास और इसको डाल करके बहुत ही अच्छे से हमें यहाँ पे चलाते हुए थोड़ा सा इसको ड्राई करूंगी। जिससे क्या होगा, लुक वाइज भी अच्छा दिखेगा और खाने में और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगा। ये देखिए इतना ग्रेवी परफेक्ट है, यानी कि राइस में और पूरी पराठे में खाने के लिए। तो बस आज का चिकन रेडी है, आप देख सकते हैं। मैं आपको यहाँ दिखाती हूँ कि ये जो है चिकन पीसेस जो है बहुत ही अच्छे से पका हुआ है और ये जो है पूरी तरह से अपनी हड्डियाँ जो है छोड़ी हुई है और जूसी बना हुआ आप देख सकते हैं। तो बस सिंपल और लजीज हमारा आज का चिकन भुना मसाला जो है रेडी है। बहुत ही टेस्टी बनता है दोस्तों, एक बार अपने घर पे इसको ज़रूर ट्राई करना। और अच्छा लगे तो आज का वीडियो कमेंट्स करके भी बताना। वीडियो के नीचे लाइक का बटन है, उसको क्लिक करना और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना जरूर। तो आप सबसे फिर से मिलती हूँ एक नई वीडियो में नए ट्यूटोरियल के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।